क्या आप जानते हैं, थाईलैंड का मैकलोंग रेलवे मार्केट दुनिया के सबसे अनोखे बाजारों में से एक है। इसे छाता खींचने वाला बाजार या थाई में तालाट्रोमहुप भी कहा जाता है। यह बाजार एक सक्रिय रेलवे लाइन पर चलता है और दिन में कई बार एक ट्रेन इस बाजार के बीच से गुजरती है। जैसे ही ट्रेन आती है, दुकानदार अपने छाते और सामान बड़ी शांति से हटा लेते हैं। ट्रेन के गुजरते ही सब कुछ वापस अपनी जगह पर आ जाता है, मानो कुछ हुआ ही नहीं। यह बाजार और रेलवे के बीच की यह तालमेल इसे यात्रियों के लिए एक यादगार अनुभव बना देती है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें।